हाइड्रालिन सिरप क्या है? हाइड्रालिन सिरप खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाला बहुत ही कॉमन सिरप है। इसमें दो एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं, पहला अमाइनोफाइलिन और दूसरा डाइफेनहेड्रामिन। अमाइनोफाइलिन ब्रोंकोडाइलेटर है जो सांस की नालियों को खोलता है, और डाइफेनहेड्रामिन एंटी एलर्जिक एजेंट है जो एलर्जी की सिम्टम को ट्रीट करता है। हाइड्रालिन सिरप खुशक खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। ब्रोंकाइटिस जिसमें सांस की नालियों में सोजिश हो जाती है, उसके लिए भी हाइड्रालिन सिरप इस्तेमाल होता है।